आज हमारे पास बजाज मेजेस्टी IC X7 इंडक्शन है जो कि चालू है, मगर बर्तन अच्छे से सेंस नहीं कर रहा है। हल्का सा गर्म करना चालू करता है, फिर छोड़ देता है। जैसे बल्ब ब्लिंक करता है उस प्रकार से ये हीटिंग कर रहा है। ये टेस्टर में देख सकते हैं। जब टेस्टर जल रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड बना रहा है, जब टेस्टर बंद हो रहा है तब छोड़ रहा है। चलिए इंडक्शन को खोल लेते हैं। ये ऐसा क्यों कर रहा है देखते हैं। पीसीबी को पूरी तरह से बॉडी से अलग कर लेते हैं। पीसीबी को ध्यान से देखते हैं। यदि कोई रेजिस्टेंस जला हो तो पता चल जाएगा। कई बार रेजिस्टेंस के कारण भी ऐसा समस्या आता है। इस प्रकार का समस्या ज़्यादातर प्रीसेट के खराब होने से आता है। कई बार सही वोल्टेज नहीं देता मेन आईसी, तो इसके कारण भी ऐसा होता है। चलिए इसका प्रीसेट निकाल के चेंज कर लेते हैं। सेम नंबर का प्रीसेट लगाएंगे। यदि नया मिलता है तो सही है, नहीं तो किसी पीसीबी से निकाल के लगाएंगे। सेम नंबर का प्रीसेट लगाएंगे। क्या है, आजकल मार्केट में आसानी से मिल जाता है। प्रीसेट को चेंज करने के बाद एक बार फिर से ध्यान से देख लेते हैं। यदि और कुछ रेजिस्टेंस कंडेंसर वगैरह जला रहे
तो उसे भी चेंज कर लेंगे। यहाँ कुछ और जला नहीं था, तो चलिए पीसीबी को फिर से पूरी तरह से कनेक्ट करके चेक कर लेते हैं। सेम पीसीबी हेवल्स के कई मॉडल में है, उषा के कई मॉडल में है, तो सेम समस्या भी उसमें भी आता है। ज़्यादातर प्रीसेट से हो जाता है सही, आज सही नहीं हुआ तो मेन आईसी सही वोल्टेज नहीं देता है, उसके कारण भी होता है। सबसे पहले सीरीज में चेक करेंगे। ये इंडक्शन ठीक हो गया, देख लीजिए टेस्टर अब कंटिन्यूअसली जलना चालू हो गया है। मतलब कि पानी गर्म होना चालू हो गया। ये टेम्परेचर को कम कर दिए तो इंडक्शन बंद हो गया इंडक्शन लेना। अब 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 फिर से बढ़ाते हैं टेम्परेचर को। ये फिर से इंडक्शन लेना चालू हो गया। ये इंडक्शन ठीक हो गया है। चलिए अब इंडक्शन को पूरी तरह से टाइट कर देते हैं।